हेलो दोस्तों, आप लोग का हमारे इस चैनल इजी टू लर्न कवच स्तोत्रा बाई राकेश पर बहुत बहुत स्वागत है। अभी हाल ही में मैंने बहुत से देवी देवताओं के कवच स्तोत्र आदि को सरल तरीके से यूट्यूब चैनल के मैसेज सेक्शन में अपलोड किया, जिसे आप लोगों ने बहुत सराहा है। और कुछ मित्रों ने इच्छा भी प्रकट की कि उन्हें स्तोत्र आदि का पाठ करके वीडियो के माध्यम से बताया जाए। हम इस चैनल के माध्यम से आप लोगों के लिए बहुत से देवी देवताओं के कवच स्तोत्र आदि का पाठ सरलता से कैसे करें धीरे धीरे बताने जा रहे हैं। हमें उम्मीद है इससे आप लोगों को कवच स्तोत्र आदि समझने और पाठ करने में आसानी होगी। पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखें और हमारे साथ बने रहें। आज हम आप लोगों के लिए श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवच लेकर आए हैं, जो रुद्रयामल तंत्र से है। ओम श्री गणेशाय नमः। श्री उमा महेश्वराभ्याम नमः। श्री गुरुवे नमः। श्री भैरवाय नमः। श्री देव्युवाच भगवन् सर्ववेत्ता त्वं देवानां प्रीतिदायकं भैरवं कवचं ब्रूहि यदि च अस्ति कृपामयि प्राणत्यागं करिष्यामि यदि नो कथयिष्यसि सत्यं सत्यं पुनः सत्यं सत्यमेव न संशयः। इत्थं देव्याः वचः श्रुत्वा प्रहस्यातिशयं प्रभुः उवाच वचनं तत्र देवदेवो महेश्वरः। ईश्वरवाच बाटुकं कवचं दिव्यं शृणु मत्प्राणवल्लभे चण्डिका तंत्र सर्वस्वं बटुकस्य विशेषतः तत्र मंत्राद्य अक्षरं तु वासुदेव स्वरूपकं शंखवर्णद्वयो ब्रह्मा बटुकश्चंद्रशेखरः आपदुद्धारणो देवो भैरवः परिकीर्तितः। प्रवक्ष्यामि समासेन चतुर्वर्ग प्रसिद्धये प्रणवः कामदं विद्या लज्जा बीजं च सिद्धिदं बटुकायेति विज्ञेयं महापातकनाशनम् आपद उद्धारणाय इति त्व आपद उद्धारणं नृणां कुरु द्वयं महेशानि मोहने परिकीर्तितं बटुकाय अस्तंभने परिकीर्तितं लज्जा बीजं तथा विद्यान् मुक्तिदं परिकीर्तितं द्वाविंशत्य अक्षरो मंत्रः क्रमेण जगदीश्वरी। यहाँ पर 22 अक्षर का मंत्र दिया हुआ है। ओम ह्रीं बटुकाय आपदुद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं। इस मंत्र का जप कवच के पहले और कवच पाठ के बाद 11, 21 या 51 जैसी श्रद्धा और इच्छा हो वैसा कर ले। विनियोगः ओम अस्य श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवचस्य भैरव ऋषि अनुष्टुप छंदः श्री बटुक भैरवो देवता मम श्री बटुक भैरव प्रसाद सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः। यहाँ विनियोग मंत्र में बताया गया है कि यह बटुक भैरव ब्रह्म कवच है, जिसके ऋषि भैरव हैं, छंद अनुष्टुप है, मूल देवता श्री बटुक भैरव हैं और श्री बटुक भैरव का प्रसाद सिद्ध करने के लिए यानी उनकी कृपा प्राप्ति करने के लिए साधक यह विनियोग कर रहा है। अथ मूल कवच पाठ। अथ मतलब शुरू होता है, तो मूल कवच पाठ यहाँ से शुरू होता है। ओम पातु नित्यं शीर्षि पातु ह्रीं कंठ देशके बटुकाय पातु नाभौ च आपदुद्धारणाय च कुरु द्वयं लिंगमूले त्वाधारे बटुकाय च सर्वदा पातु ह्रीं बीजं बाहोर्युगलम् एव च षडंग सहितो देवो नित्यं रक्षतु भैरवः। ओम ह्रीं बटुकाय सततं सर्वांगं मम सर्वदा। ओम ह्रीं पादौ महाकालः पातु वीरासनो हृदि। ओम ह्रीं कालः शिरः पातु कंठदेशे तु भैरवः। गणराट् पातु जिह्वायाम् अष्टाभिः शक्तिभिः सह। ओम ह्रीं दंडपाणिर्गुह्यमूले भैरवी सहितस्तथा। ओम ह्रीं विश्वनाथः सदा पातु सर्वांगं मम सर्वदा। ओम ह्रीं अन्नपूर्णा सदा पातु चांसौ या च आंसौ रक्षतु चंडिका।
असितांगः शिरः पातु ललाटं रुरुभैरवः। ॐ ह्रीं चण्डभैरवः पातु वक्त्रं कण्ठं श्रीक्रोधभैरवः। उन्मत्तभैरवः पातु हृदयं मम सर्वदा। ॐ ह्रीं नाभिदेशे कपाली च लिङ्गे भीषणभैरवः। संहारभैरवः पातु मूलाधारं च सर्वदा। ॐ ह्रीं बाहुयुग्मं सदा पातु भैरवो मम केवलम्। यहाँ श्लोक संख्या 16, 17 और 18 में अष्ट भैरव की चर्चा की गई है, जिसमें आप देखें यहाँ असितांग, रुरु, चंड, क्रोध, उन्मत्त, कपाली, भीषण, संहार भैरव की चर्चा है। हंसः बीजं पातु हृदि सोहम रक्षतु पादयो। ओम ह्रीं प्राणापानो, प्राणापानो को प्राण अपानो भी बोलेंगे। ओम ह्रीं प्राणापानो समानम च उदानम व्यानम एव च। यहाँ ध्यान दे, यहाँ हमारे शरीर के पंच प्राण, प्राण अपान समान उदान और व्यानम की चर्चा है। रक्षतु द्वार मूले च दश दिक्षु समन्ततः। ओम ह्रीं प्रणवं पातु सर्वांगम लज्जा बीजम महाभये। इति श्री ब्रह्म कवचम भैरवस्य प्रकीर्तितम्। फल श्रुति चतुर्वर्ग फल प्रदम नित्यम स्वयं देव प्रकाशितम। यह पठेत शृणुयान नित्यम धारयेत कवचोत्तमम। इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, यह पठेत शृणुयान नित्यम धारयेत कवच उत्तमम। सदा आनंदमयो भूत्वा लभते परमं पदम। यह इदं कवचम देवी चिंतयेन मन्मुखोदितं। कोटि जन्मार्जितं पापम तस्य नश्यति तत्क्षणात्। जन्म अर्जितम, जन्म जन्म का पाप नष्ट हो जाता है। कोटि जन्मार्जितं पापम तस्य नश्यति तत्क्षणात्। जल मध्ये अग्नि मध्ये वा दुर्ग्रहे शत्रु संकटे कवच स्मरणाद देवी सर्वत्र विजयी भवेत्। भक्ति युक्तेन मनसा कवचम पूजयेद यदि। काम तुल्य यस्तु नारीणाम रिपुनाम च यमोपमः। तस्य पादाम्बुज द्वन्द्वम राज्ञां मुकुटभूषणं। तस्य भूतिं विलोक्यैव कुबेरो अपि तिरस्कृतः। यस्य विज्ञानमात्रेण मंत्र सिद्धिर्न न संशयः। मंत्र सिद्धि न संशयः, ऐसे भी अलग अलग बोल सकते हैं। इदं कवचम अज्ञात्वा यो जपेद बटुकं नरः। न च आपनोति फलं तस्य परम नरकम आपनुयात्। मन्वन्तरत्रयं स्थित्वा तिर्यग् योनिषु जायते। इह लोके महारोगी दारिद्र्येण अतिपीडितः। शत्रूणां वशगो भूत्वा करपात्री भवेज् जडः। देयं पुत्राय शिष्याय शांताय प्रियवादिने। कार्पण्यरहितायालं बटुक भक्तिरताय च। यो अपरागे प्रदाता वै तस्य स्यादति सत्वरम्। आयुर्विद्या यशो धर्मं बलं चैव न संशयः। इति ते कथितं देवी गोपनीयं स्वयोनिवत्। इति श्री रुद्रयामलोक्त श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवचम संपूर्णम। यानी यह बटुक भैरव ब्रह्म कवच रुद्रयामल तंत्र से लिया गया है। भैरव तंत्र क्षेत्र में भैरव वैसे तो उग्र देवता में गिने जाते हैं, लेकिन बटुक रूप जो है उनका बाल रूप है और यह अति सौम्य माना जाता है। इस कवच में भी वैसे कोई उग्र शब्दों का प्रयोग नहीं हुआ है, अतः यह कवच पाठ करने में सौम्य ही कहा जाएगा। फिर भी पाठ करते समय अन्य सावधानी रखें। आप लोगों की सुविधा के लिए इस कवच स्तोत्र की PDF फाइल का एक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अन्य आवश्यक जानकारी के साथ दे दी गई है। आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। हमें आशा है आप लोगों को हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर जल्द मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तो अभी के लिए धन्यवाद।